ये क्या चीज़ है सर? ये टाइपराइटर है जी। कितने साल पुराना होगा सर ये? ये करीब है 40-50 साल है। ये है जी। हिंदी में, हिंदी लैंग्वेज में है। ये लगता है, यहाँ लगते है पेपर लगता था, हिंदी में आपको लिखना होता था तो हिंदी में लिखे। इसको अभी रिपेयर करने से ये चालू है जी। ये पूरी, ये अलग अलग है, के खे घे जितने भी है वो सब। और इसमें बड़े छोटे का, जैसे इसमें बड़े अक्षर लिखना होता है, ये छोटे अक्षर लिखना होता है। ये ना, इसको दबाएंगे जी। तो ये छोटे अक्षर रहेंगे। ये क्या था, पहला अक्षर लिखते हैं बड़ा, जी। फिर इसको दबा देते हैं तो छोटे अक्षर लिखे जाते हैं इसमें।